असत्यावर सत्याच्या विजयाचं प्रतीक असलेल्या रावणाचं देशभरात विजयादशमीला दहन करण्यात येतं नागपुरातही दरवर्षीप्रमाणे यावर्षीही सनातन धर्म युवक सभेतर्फे रावण दहनाचा उत्सव साजरा करण्यात आला कस्तुरचंद पार्कवर रावण मेघनाद आणि कुंभकर्ण यांचं जय श्रीरामच्या जयघोषात दहन करण्यात आलं रावण दहन पाहण्यासाठी आबालवृद्धांसह नागरिकांनी मोठी गर्दी केली होती मर्यादा और जीवन जीने का बुराइया ये एक बार में समाप्त नहीं होती बार बार बुराइयाँ आती रहती है इसलिए उनको समाप्त करना है ऐसा हमें हमेशा ध्यान रहे इसलिए ये रावण दहन का कार्यक्रम हम करते हैं और बुराई पर अच्छाई की विजय का ये पर्व है प्रभु श्री राम जी ने सामान्य लोगों को साथ में लेकर अपनी सेना तैयार की और रावण जैसे शक्तिशाली राक्षस की सेना का उन्होंने निपात किया तो इससे यही दर्शाता है कि बुराई कितनी भी शक्तिशाली हो और अच्छाई ये उसके सामने दिखने को कमज़ोर हो लेकिन अंततोगत्वा अच्छाई की ही विजय होती है